Hey students, welcome back to the channel Study Ki Abhilasha. Today we are going to take up an interesting topic, that is sectors of Indian economy from the subject economics. Economics is one of the most interesting and easy subject. Only you need to make sure that you are clear with all your concepts. In this chapter, we are going to discuss various topics with respect to the working of an economy. We are going to see what are the different kinds of activities that take place, the different types of sectors and their classification on the basis of ownership, on the basis of services they provide or the goods they provide, on the basis of the activities which they undertake. So let's begin with our journey of studying sectors of Indian economy. We all have studied about economics and also what is the meaning of an economy. Just to give you a brush up, economics is a subject that helps us understand about management of resources. It helps us to know how can we use the resource effectively to achieve the growth in the economy. An economy is a territorial area where different kinds of activities take place, like production, consumption, distribution. All of these activities are very essential for the working of the economy, and thus studying about them in detail becomes important. That is exactly what we are going to do in this chapter. India is the world's fifth largest economy. We undertake different kinds of activities on a very, very large scale. One of the major reasons that can be attributed to it is the large amount of population that India has. So it requires production, consumption, as well as distribution of very large scale to meet the requirements and the need of the population, which is growing rapidly. Different types of activities take place, and these activities are of different kinds. They have their own features and characteristics. And to study about them, we need to have a proper methodology, because there are so many activities, like production of goods, right? So goods are so many. Even if you count it, there are at least 15 to 20 commodities that you use in a day. So imagine so many goods are produced in the country. How can you calculate the production of each of such good? And not only good, we also have services. So of course it is difficult, right? And it is a mammoth task. So in order to reduce the complexity, we have classified these activities and grouped them under a common head. And each of such group is called as a sector. So yes, when we classify all the activities and group them, we get three major sectors that run an economy, and that is primary sector, secondary sector, and tertiary sector. All the three sectors are interrelated and interdependent on each other. Each of them have their own impact on the economy, on the country, its growth, its GDP. So how are they interrelated and what kind of impact do they have? Let us see in detail. Primary sector is one of the most basic sector and important sector for every kind of economy, especially that of a developing country. So the major focus of every developing country is to ensure growth of its primary sector so that later they could achieve the title of being a developed country or a developed nation. So let us see how it happens. So what exactly is a primary sector? Primary sector hota kya hai? So in a country, different kinds of activities involve production of output, right? Jaise ki humne dekha, production matlab different kinds of goods ko banana. So aisi sari activities jinme hame natural resources ki zarurat padti hai us product ko banane ke liye. All the activities in which we require extraction of raw materials from the nature or extraction of natural resources are called as primary activities. In the primary sector, people utilize the natural resources to create their own product, okay? So indirectly, we are dealing with the nature. That is the reason it is called as a primary sector.
Product manufactured are termed as natural product, of course, because it is procured from the nature. So say example like that of your crops, right? Like wheat, rice, etc. ये सारे वो crops हैं जो कि हम grow करते through the process of agriculture. Now in agriculture हम सारे resources कहाँ से लेते हैं? We take it from the nature, right? Crops grow करने के लिए we need water, which is a natural resource. You need sunlight, which is a natural resource. You need a land, which is again a natural resource. The crops is dependent upon the climatic conditions, right? So that is again what? It's a natural resource. So here we see that jitne bhi elements hum use kar rahe hai for production is taken from the nature and thus it is called as primary sector. Baki jitni bhi activities economy mein hoti hai wo puri tarike se in primary sector pe dependent hai, right? And here as we have taken a very simple example is cultivation of cotton. So cultivation of cotton, to grow cotton we need agricultural process. So agricultural process karne ke liye we use all the natural resources and we grow cotton, right? So that is the reason it's a primary activity. Similarly, if you see mining, fishing, etc. Even for fishing you need fishes which you procure from seas and ocean. Again, it's a primary sector activity. Mining, you require rocks, you extract minerals from the rocks, metals, ores, etc. That is again a primary activity. So I hope now we are clear with the primary sector and now we are moving ahead to the secondary sector. Now what is a secondary sector? Secondary itself means that it comes after the primary, right? And primary we saw is related to the nature. So what is a secondary sector? So very obvious, secondary transforms the goods and services which they receive from the primary sector. Matlab, जो भी नेचुरल प्रोडक्ट प्राइमरी सेक्टर ने बनाया, जैसे कि वी हैव सीन कल्टीवेशन ऑफ कॉटन. सो जो भी कॉटन प्राइमरी सेक्टर ने बनाया उसको प्रोसेस करना, से प्रोसेसिंग द कॉटन इनटू अ शर्ट, इनटू अ पिलो, इनटू कर्टन मैट्स एसेट्रा, इनटू वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स. सो ये पूरा प्रोसेस जो कन्वर्जन और ट्रांसफॉर्मेशन का होता है इज परफॉर्म बाय द सेकेंडरी सेक्टर. सो सेकेंडरी सेक्टर receives the good from the primary sector and transforms into a new and a final product. Okay, and this kind of activity is termed to be a secondary activity. Secondary activities in the secondary sector are also called as industrial activities. Reason being is ki ye sari activities are performed by industries and factories. If you've studied history, we've seen that agriculture in India was very prosperous. इंडिया का एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा अच्छा और ग्रोइंग था. इवन हमारी कैपेसिटी ऑफ ग्रोइंग डिफरेंट टाइप ऑफ क्रॉप्स वॉज वेरी फेवरेबल. सो इसी वजह से जो ब्रिटिशर्स थे दे केम टू इंडिया एंड यहाँ पे आने के बाद व्हाट दे डिड वॉज दे आस्क्ड अस टू ग्रो डिफरेंट काइंड्स ऑफ रॉ मटेरियल्स विच दे कुड सेंड बैक टू देयर कंट्री ब्रिटेन एंड देन मैन्युफैक्चर डिफरेंट काइंड्स ऑफ कमोडिटीज. इसी वजह से इफ़ यू हैव स्टडीड अगेन दैट ब्रिटेन की इंडस्ट्रीज इंडिया के रॉ मटेरियल्स की वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉस्परस हो रही थी एंड इंडस्ट्रीज वर एक्सपेंडिंग ऑन अ वेरी लार्ज स्केल. सो व्हाट वर दीज इंडस्ट्रीज डूइंग? इंडिया का रॉ मटेरियल यूज़ करके दे वर मैन्युफैक्चरिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ कमोडिटीज एंड बाकी सारे वर्ल्ड में वो उसको सेल कर रहे थे. सो दिस इज एग्जैक्टली द वर्क ऑफ द सेकेंडरी सेक्टर इज टू ट्रांसफॉर्म द गुड्स एंड सिंस इट इज़ मेनली परफॉर्म बाय द इंडस्ट्रीज इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड एज इंडस्ट्रियल सेक्टर. And both primary and secondary are interrelated to each other. Like primary gives raw material to the secondary sector makes new product. But at the same time, in the modern world, like in the recent times, you've seen that secondary sector is also helping the primary sector to grow. How is it possible, right? It seems difficult because secondary itself is dependent upon primary. But let us not forget that agriculture today is using modern equipments. आजकल की डेट पे एग्रीकल्चर भी डिफरेंट काइंड ऑफ टेक्निक्स को यूज़ कर रहा है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ टूल्स को यूज़ कर रहा है, जिसने एग्रीकल्चर को काफ़ी इजी बना दिया है, राइट? तो ये सारे टूल्स कौन बना रहा है? दीज टूल्स आर बीइंग मेड बाय द इंडस्ट्रीज देमसेल्फ, राइट? सो वी कैन सी हियर दैट सेकेंडरी इज ऑल्सो हेल्पिंग द प्राइमरी बाय मेकिंग बेटर गुड्स, बेटर टेक्निक्स एंड टूल्स सो दैट द प्रोसेसेस लाइक माइनिंग, फिशिंग, एग्रीकल्चर एसेट्रा कैन टेक प्लेस ऑन अ लार्जर स्केल एंड कैन टेक प्लेस वेरी इजिली. एंड नाउ वी आर मूविंग अहेड टू द थर्ड सेक्टर, दैट इज टर्शियरी सेक्टर.
tertiary sector is today the most growing and advanced sector in every type of economy, especially that of a developed economy. We get very confused as to understand what is the difference between a developing country and a developed country, right? So the major difference lies in this sector. The country which has the major growth in tertiary sector is termed to be as a developed nation, correct? Now, how does this happen? Why is tertiary having so much of importance? Let us study. Activities that support the primary and secondary sector are termed as tertiary activities. Matlab, wo sari activities jin mein primary or secondary sector ko support kiya jata hai, unko tertiary sector kaha jata hai ya tertiary sector activities kaha jata hai. Once the goods are manufactured by the primary and secondary sectors, services are required to make the goods available and accessible to the customers. एक बार प्रोडक्शन हो गया, वेदर इट बी प्राइमरी सेक्टर का प्रोडक्शन और वेदर इट बी सेकेंडरी सेक्टर का प्रोडक्शन, प्रोडक्शन होने के बाद वो गुड्स इंडस्ट्रीज में या एग्रीकल्चरल लैंड्स पे रख देते हैं इन द वेयर हाउसेज और इन द स्टोरेज. बट वॉट नेक्स्ट, अगर फॉर एग्जाम्पल हमने गुड प्रोड्यूस किया, वो प्रोडक्शन हाउस मुंबई में है, तो वहाँ से उसको डिफरेंट पार्ट्स ऑफ कंट्री में भी पहुँचाना पड़ेगा, राइट? एंड उसके लिए हमें डिफरेंट सर्विसेज की ज़रूरत पड़ेगी, बिकॉज अ फार्मर और द इंडस्ट्री वर्कर्स वो लोग खुद नहीं जा सकते वो प्रोडक्ट्स को कस्टमर तक पहुंचाने के लिए. सो इसी प्रोसेस में डिफरेंट काइंड्स ऑफ एक्टिविटीज़ की ज़रूरत पड़ती है, जिनको हम टर्जरी एक्टिविटीज़ बोलते हैं, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, बैंकिंग, टीचिंग एसेट्रा. ये सारी वो एक्टिविटीज़ है या ये वो सर्विसेज है जो कि बहुत असेंशियल है कंट्री के वर्किंग के लिए. बिना ट्रांसपोर्टेशन के ना गुड्स, ना ह्यूमन बींग्स, ना कैपिटल एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर सकता. कम्युनिकेशन, जब तक आप कम्युनिकेट ही नहीं करेंगे बिटवीन द प्रोड्यूसर एंड द कंज्यूमर, हाउ विल द कंट्री वर्क, राइट? एंड बैंकिंग, ऑफकोर्स फार्मर्स हो, इंडस्ट्रियलिस्ट हो, वर्कर्स हो, कोई भी टाइप ऑफ वर्कर या ह्यूमन बीइंग हो, ही और शी रिक्वायर्स मनी एट डिफरेंट पॉइंट ऑफ टाइम. तो अगर बैंक्स नहीं होंगे तो कहाँ से उन्हें लोन मिलेगा या कहाँ से उन्हें फंड्स मिलेगा? और बिना मनी के दे के नॉट परफॉर्म एनी एक्टिविटी, सो देयर बैंकिंग बिकम्स important. Also other services such as teaching is essential, right? अगर आपके पास books है, लेकिन अगर आप वो books को नहीं समझ पाएंगे तो कैसे उस book का utilization होगा, right? तो books ही manufacture होना बंद हो जाएंगी. तो उस book को आप तक पहुँचाने के लिए, knowledge deliver करने के लिए, you need a teacher. So the service of the teacher, that is teaching, is also an important tertiary activity. Similarly you need a doctor, right? If health is important and if you get ill or unwell, you need a doctor. So the service provided by the doctor is also a tertiary activity. So here we see that tertiary sector includes diversified activities, and all of these activities when grouped together are also called as service sector. And continuing the same example of the cotton cultivation in the primary sector and then transforming them into t-shirts, curtains, etc. by the secondary sector, making this shirt or the products which the secondary sector have made, making them reach the customer will require transportation, right? And this will become an example for the tertiary sector. So I hope now we are clear with primary, secondary and tertiary sector, and now I am moving forward to see how they are interrelated and what impact they can have on the working of the country. Calculation of the total production of each sector. As in the beginning of the video, I told you all ki calculate karna bahut mushkil ho jata hai, right? Every sector ne kitna contribute kiya ek country ke andar, to wo calculate karna ek bahut mammoth task hai. So use hum kaise karte hain, and possibility hai ki hamara calculation bhi overestimated ho ya underestimated ho ya hum bahut sari cheezon ko double calculate kar le. सो इसीलिए ये ना हो, हमने एक प्रॉपर फॉर्मेट किया हुआ है या प्रॉपर फॉर्मेट और मेथडोलॉजी अडॉप्ट की हुई है टू अंडरस्टैंड द कैलकुलेशन. टू कैलकुलेट द टोटल प्रोडक्शन बाय ईच सेक्टर, ओनली द फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज आर इंक्लूडेड. मतलब जब सेकेंडरी सेक्टर कोई एक प्रोडक्ट बनाता है, जैसे कॉटन को उसने टी शर्ट्स में कन्वर्ट किया, तो जब हम देखेंगे कि सेकेंडरी सेक्टर का प्रोडक्शन कितना है, हम सिर्फ वही वैल्यू कैलकुलेट करेंगे जो सेकेंडरी सेक्टर ने ऐड किया है. मतलब टी शर्ट की वैल्यू माइनस कॉटन की वैल्यू, राइट?
अगर हम कॉटन की वैल्यू भी ऐड कर देंगे तो वो सेकेंडरी सेक्टर के वैल्यू को ओवर एस्टिमेट कर देगा, बिकॉज कॉटन सेकेंडरी सेक्टर ने नहीं बनाया है. सो ओनली वी आर गोइंग टू सीज टी शर्ट माइनस द कॉटन. जो भी डिफरेंस होगा वो डिफरेंस विल बी वॉट द सेकेंडरी सेक्टर हैज़ डन, वो उनकी मेहनत एक्सप्रेस करेगा. सो फॉर एग्जाम्पल टी शर्ट अगर 50 रुपीज़ का है एंड कॉटन 10 रुपीज़ का है, सो 50 माइनस 10 इज़ 40. सो दिस इज़ द 40 रुपीज़ जो सेकेंडरी सेक्टर ने अर्न किया है बाय पुटिंग देयर एफर्ट्स, करेक्ट. सिमिलरली अगर मुझे टर्शरी सेक्टर का वैल्यू एडेड देखना है या उनका प्रोडक्शन कैलकुलेट करना है, तो हम वो कैसे करेंगे. से उन्होंने ट्रांसपोर्टेशन कम्युनिकेशन सब प्रोवाइड करने के बाद उस गुड को कस्टमर के पास भेजा या दे सोल्ड इट इन द मार्केट फॉर ₹100, करेक्ट. सो 50 रुपीज़ में दे परचेज इट फ्रॉम द सेकेंडरी एंड दे सोल्ड इट एट द प्राइस ऑफ 100. सो एक्चुअली टर्शरी सेक्टर ने कितना एफर्ट्स इनपुट किया है इज 100 माइनस 50, दैट इज 50. सो दिस इज़ द वे वी कैलकुलेट द एक्चुअल वैल्यू विच इज़ बींग एडेड बाई एवरी सेक्टर एंड सबका कैलकुलेट करने के बाद वी एड दैम टुगेदर एंड दैट इज एग्जैक्टली वॉट वी गेट इज द टोटल प्रोडक्शन ऑफ अ कंट्री इन 1 year. Whenever we calculate the production, we are removing the intermediate good, right? Intermediate good मतलब वो सारे raw materials या वो सारे inputs जिनकी हमें ज़रूरत पड़ी to make the product, okay? And हम उसको निकाल देते हैं. So whatever value we get is output minus the input. So I hope it is very clear how do we calculate the production. यहाँ पर हमने एक example लिया है that primary sector is manufacturing wheat, okay? एंड उन्होंने उसको सेल किया है सेकेंडरी सेक्टर को 10 रुपीज़ पर kg में. तो मतलब यहाँ पे प्राइमरी सेक्टर का इनकम कितना है 10 रुपीज़, ओके. नेक्स्ट उन्होंने जब इसको सेकेंडरी सेक्टर को बेचा, सेकेंडरी सेक्टर ने इसको ट्रांसफॉर्म किया बिस्किट्स में एंड उन्होंने उसको सेल किया एट ₹30 पर kg. तो यहाँ पे एक्चुअली सेकेंडरी सेक्टर ने रियल में कितना अर्न किया है अपने कॉस्ट को निकालने के बाद, 30 माइनस 10, दैट इज 20, ओके. एंड देन सेकेंडरी सेक्टर ने टर्शरी को सेल किया एट 30 एंड टर्शरी सेक्टर ने अपने सारे सर्विसेज प्रोवाइड करने के बाद उसको मार्केट में सेल किया एट ₹70 पर kg, ओके. तो टर्शरी सेक्टर ने एक्चुअल में अपना खुद का बेनिफिट कितना जनरेट किया या कितना प्रोडक्शन किया है, 70 माइनस 30, दैट इज़ 40, ओके. सो इस तरीके से हमने हर एक सेक्टर का वैल्यू को सेपरेटली कैलकुलेट किया. दिस इज़ वन मेथड, ओके. एंड देन एडिंग देम अप, ओके. आई विल शो द कैलकुलेशन ऑल्सो टू यू इन ब्रीफ. और दी अदर वे ऑफ कैलकुलेटिंग द प्रोडक्शन इज डायरेक्टली हम फाइनल प्राइस को ही ले लें, हम पहले सारी एक्टिविटीज़ को कंसिडर ना करें. जैसे डायरेक्टली 70 रुपीज़ पर kg पे कस्टमर को हम गुड बेच रहे हैं, तो टू कैलकुलेट टोटल प्रोडक्शन हम डायरेक्टली 70 को ही इंक्लूड करेंगे. नाउ द क्वेश्चन विल बी वाई. तो इससे कैलकुलेशन तो एरर होगा, रॉन्गफुल होगा, राइट. बट ऐसा नहीं है, बिकॉज द आंसर स्टिल यू विल गेट इज द सेम. सो हियर वी हैव द कैलकुलेशन. प्राइमरी सेक्टर ने 10 रुपीज़ कॉन्ट्रीब्यूट किया इकोनॉमी को, सेकेंडरी सेक्टर ने 20, टर्शरी सेक्टर ने 40, एज आई एक्सप्लेन टू यू, राइट. अब अगर आप इनको ऐड करेंगे 10 + 20 + 40, यू विल स्टिल गेट 70. एंड इफ यू रिमेंबर 70 इज ऑल्सो द वैल्यू ऑफ द फाइनल गुड, और 70 इज द प्राइज एट विच टर्शरी सेक्टर सोल्ड गुड्स टू द कस्टमर्स इन द मार्केट. So here we see either we directly take the final value of goods or we calculate the production of each sector and add them up. You still get the same answer. So this is the way we calculate the production of the country in a year. And it is really very helpful method and helps us to avoid double accounting. Okay? Because if we directly 10 rupees, 30 rupees and 70 add karenge, so we will get 110. But that 110 will also include the contribution of primary sector more than once, 2 se 3 baar, right? Secondary sector ka bhi overestimate ho jayega and tertiary ka bhi, correct? So isliye this method is the most suitable and appropriate, and the country follows this method for calculation of the total production. Now what is GDP? The total production which a country makes in 1 year for all the goods and services is termed to be as GDP. एक साल के अंदर एक देश में जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज बनाए हैं उनकी सबकी प्रोडक्शन वैल्यू को ऐड करने के बाद हमें मिलता है GDP, दैट इज़ ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट. सो वेन एवर वी कंपेयर वेदर द कंट्री इज़ ग्रोइंग और नॉट, हाउ डू वी कैलकुलेट इट बाय
फाइंडिंग द वैल्यू ऑफ जीडीपी. सो अगर पिछले साल का जीडीपी वैल्यू वाज 100 एंड इस साल जीडीपी वैल्यू इज 150, इट मीन्स दैट इस साल हमने ज़्यादा एक्टिविटीज़ की है और ज़्यादा इनकम जनरेट किया है कंट्री के अंदर. बट अगर से पिछले साल द जीडीपी वाज 100 एंड दिस ईयर वी हैव मेड ओनली जीडीपी एज 80, मीन्स दैट द प्रोडक्शन हैज़ फॉलन बाई रुपीज 20. ओके, सो विच मीन्स दैट इन दिस करेंट ईयर द एक्टिविटीज़ वर वेरी लेस एंड द इनकम जनरेटेड वॉज लेस. सो मीन्स गवर्नमेंट को और भी बहुत सारे मेजर्स लेने पड़ेंगे ताकि ये जीडीपी फिर से राइज करे. सो जीडीपी इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंडिकेटर फॉर द ग्रोथ ऑफ अ कंट्री एंड हर देश को कंपेयर करने के लिए वी चेक देयर जीडीपी. ओके, एंड दिस वॉज जस्ट अ हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल. इन रियालिटी द वैल्यू ऑफ जीडीपी इज ऑफकोर्स वेरी वेरी ह्यूज एज इट टेक्स इन टू कंसिडरेशन ऑल द एक्टिविटीज ऑफ द कंट्री. नाउ द जीडीपी ऑल्सो शोज हाउ द बिग इकॉनमी इज. सो से देर आर टू कंट्रीज विच आर सिमिलर इन साइज. ओके, से कंट्री एक्स एंड वाई, दोनों का साइज एंड स्ट्रक्चर सेम है, पॉपुलेशन भी सेम है, बट स्टिल एक्स कंट्री मे बी बेटर देन वाई कंट्री. वाई इज इट सो? इट इज़ जस्ट बिकॉज कि जीडीपी ऑफ एक्स कंट्री इज मोर देन द वाई कंट्री. मतलब एक्स कंट्री के अंदर जो भी एक्टिविटीज़ है वो मोर सिस्टमैटिक है, रिसोर्सेज को ज़्यादा अच्छी तरीके से यूज़ किया गया है और प्रोडक्शन जो है वो लार्जर स्केल पे हो रहा है इज़ कम्पेयर टू वाई. सो आई होप नाउ इट इज़ वेरी क्लियर टू अंडरस्टैंड कि जीडीपी का इम्पोर्टेंस क्या है. एंड अगर अभी आप न्यूज़ में कभी भी देखेंगे जीडीपी राइज है, फॉल है, या उसका इम्पैक्ट क्या है, या बार बार क्यों पॉलिटिशियंस और डिफरेंट इकोनॉमिस्ट जीडीपी पे फोकस करते हैं, सो नाउ इट विल बी वेरी वेरी ईजी एंड क्लियर फॉर यू टू अंडरस्टैंड, राइट? Now the historical change in the sectors. Over the time, the importance of each of the sector has changed. कुछ बहुत ज़्यादा important बन गए हैं, कुछ थोड़े से कम important हो गए हैं, but you cannot say कि कुछ important है ही नहीं. All the three sectors of economy are important for the working. एक भी sector अगर आपने system से निकाल दिया तो आपका पूरा economy collapse हो जाएगा. Okay? So here we understand the historical change. Initially, primary sector was the most important sector. As the new methods of agriculture and farming came up, the production in the primary sector increased. Since earlier, education was not that important and usually the skills or the future task were inherited. Means if, say, father is a farmer, the child will also be a farmer, right? So, primary sector had huge importance. Everybody wanted to be a part of primary sector and the production was also high. And as population increased, the demand for more goods and services also increased. So more and more people moved or shifted towards the primary sector. And till date, primary sector in India has the majority number of workforce in the country. That is, zyada se zyada log desh ke andar aaj bhi primary sector mein hi engaged hai, directly or indirectly. Primary sector jo hai wo growth kar raha tha इन द लेट 1970s एंड 80s इन इंडिया, बिकॉज बेटर टेक्निक्स आने लग गई थी, हमें ग्रीन रेवोल्यूशन को इम्प्लीमेंट करने कहा गया था बाय द पॉलिटिशियंस एंड द गवर्नमेंट, एंड दैट टर्न्ड आउट टू बी वेरी सक्सेसफुल. बट ग्रेजुअली व्हेन एजुकेशन ऑल्सो बिकेम इम्पॉर्टेंट, व्हेन इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस, देयर मेजर फोकस शिफ्टेड टू एजुकेशन एंड हेल्थ एसेट्रा, एंड पीपल गॉट मोर स्किल्स देन व्हाट दे हैड प्रीवियसली. तो जब लोगों की स्किल्स बढ़ने लग गई, सो दे हैड बेटर आइडिया, दे हैड बेटर एंथुजियाज्म फॉर कन्वर्टिंग द रॉ मटेरियल्स इनटू ट्रांसफॉर्म प्रोडक्ट्स. उन्होंने अपने इनोवेशन एंड स्किल्स को यूज़ किया एंड रॉ मटेरियल्स को डिफरेंट प्रोडक्ट्स में मैन्युफैक्चर करना शुरू कर दिया. सो ये तो सारी एक्टिविटीज़ आती है कौन से सेक्टर में? राइट, सेकेंडरी सेक्टर में. सो इसी वजह से थोड़े थोड़े वर्कफोर्स स्टार्टेड मूविंग फ्रॉम प्राइमरी टू द सेकेंडरी एंड इंडिया के अंदर इंडस्ट्रीज एक्सपैंड होना शुरू हो गई थी. And therefore, shift from primary moved towards the secondary sector. Now, secondary increased. The production increased. So, the demand also increased. So, जब demand बढ़ने लगा, consumers बढ़ने लगे, product को उन तक पहुँचाना बहुत essential हो गया. Also, जैसे मैंने बोला कि health services and education services की भी demand बढ़ने लग गई. Also, लोगों की income capacity बढ़ने लग गई. So, they wanted more innovative type of services. तो ये सारी चीज़ें कहाँ आती है? टर्शरी सेक्टर में. सो दैट इज़ द रीज़न द फोकस ऑफ द पीपल फ्रॉम द सेकेंडरी सेक्टर स्टार्टेड मूविंग टुवर्ड्स द टर्शरी सेक्टर. एंड टुडे इफ यू आस्क एनी रैंडम चाइल्ड दैट व्हाट ही वांट्स टू बिकम, व्हाट इज़ हिज एम्बिशन, ही इज़ डेफिनेटली गोइंग टू से ईदर
doctor, engineer, architect, etc. No child in India who has acquired proper education will say I want to be a farmer, right? Because हम लोगों ने service sector को आज की date में बहुत crucial and पूरी तरीके से economy में adopt कर लिया, and that is the reason more education and skill people acquire, they want to move towards the tertiary sector and less towards the primary and the secondary sector. And this was a swift historical change that we have seen, and now we are moving ahead to understand the reasons why the tertiary sector suddenly got so much of importance and the reason behind its rising income and contribution to the GDP. Reasons for rising importance of tertiary sector: first is huge demand for the basic services such as transportation, banking, insurance, etc. कोई भी टाइप ऑफ कंट्री अगर हम देखें, वेदर इट बी अ डेवलप्ड कंट्री, डेवलपिंग कंट्री, अंडर डेवलप्ड, दे नीड सम बेसिक सर्विसेज लाइक एजुकेशन, हेल्थ, ट्रांसपोर्टेशन, बैंकिंग. ये सारी वो चीज़ें हैं जो कि बहुत असेंशियल है. इनके बिना हम कंट्री का वर्किंग इमेजिन ही नहीं कर सकते. तो ये सारी एक्टिविटीज़ कहाँ पे आती है? दे कम अंडर टर्शियरी सेक्टर. सो सिंस द इम्पॉर्टेंस ऑफ दीज बेसिक सर्विसेज केप्ट ऑन इंक्रीजिंग, ऑटोमेटिकली द डिमांड फॉर टर्शियरी सेक्टर ऑल्सो इंक्रीज्ड. And even if you see like transportation, you also have so many modes of transportation, right? Like you have aeroplanes, that is airways, you have waterways, you have roadways, you have railways, etc. So ye sab tarikon se humne tertiary sector ka importance kafi zyada badha diya hai. Second, increasing need for health and educated related amenities. Today, to check whether the country is growing or not, apart from GDP, we see how skilled or educated the people are in the country. और सिर्फ एडुकेटेड होना इम्पॉर्टेंट नहीं है, योर हेल्थ शुड ऑल्सो बी गुड इनफ. से फॉर एग्जाम्पल, यू आर वेरी वेरी एडुकेटेड, आपके पास बहुत सारी डिग्रीज है, बट हेल्थ वाइज यू आर वेरी वीक. सो हाउ आर यू गोइंग टू एग्जीक्यूट इट, राइट? सो फोकस इज बोथ इक्वली ऑन हेल्थ एंड एजुकेशन. एंड सिंस द इम्पॉर्टेंस ऑफ दीज सर्विसेज इंक्रीज्ड, द एम्यूनिटीज टू फैसिलिएट देम ऑल्सो इंक्रीज्ड, लाइक हॉस्पिटल्स, schools, coaching classes, online coaching these days. So all of these are services which again are part of tertiary sector. Rise in the primary and secondary sector requires for services from the tertiary sector. Means that if primary and secondary sector increase, मतलब अगर primary and secondary sector ने अपना production बढ़ाया, तो जब production बढ़ेगा तो ज़्यादा transport की ज़रूरत पड़ेगी, ज़्यादा banking की ज़रूरत पड़ेगी, ज़्यादा communication and insurance की ज़रूरत पड़ेगी. सो जब भी प्राइमरी एंड सेकेंडरी सेक्टर का ग्रोथ होगा, ऑटोमेटिकली टर्शियरी सेक्टर बढ़ेगा, विच हैज़ हैपन इन इंडिया. नेक्स्ट इज अर्बनाइजेशन एंड इंक्रीज इन इनकम, डिमांड फॉर मोर सर्विसेज, थिएटर्स, रेस्टोरेंट्स, रिजॉर्ट्स, एसेट्रा. नाउ इफ यू सी, अर्बनाइजेशन मीन्स शिफ्टिंग अ मूवमेंट ऑफ पीपल फ्रॉम द रूरल एरियाज टू द अर्बन एरियाज. मतलब जो लोग अब विलेजेस से मूव करके सिटी एरियाज में सेटल हो जाते हैं, इस प्रोसेस को अर्बनाइजेशन बोलते हैं. सो अर्बनाइजेशन के साथ साथ लोगों की इनकम कैपेसिटी भी बढ़ रही है. सो मीन्स दे हैव मोर मनी टू स्पेंड. सो व्हेन पीपल हैव मोर मनी टू स्पेंड, दे नीड मोर सर्विसेज. तो जैसे उनको थिएटर्स, रेस्टोरेंट्स, रिजॉर्ट्स, एसेट्रा की ज़रूरत पड़ती है. अर्लियर दी वर नॉट प्रेजेंट इन द कंट्री, बट अभी ये हमारी लाइफस्टाइल का एक बहुत असेंशियल एलिमेंट बन गया है, राइट? वंस एटलीस्ट इन अ वीक वी नीड टू गो टू अ होटल, वंस इन अ वीक वी और अ मंथ वी नीड टू वॉच अ मूवी. सो ये सारे असेंशियल सर्विसेज नहीं हैं, बट ये सारे लग्जरी सर्विसेज हैं और इनकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है. उसी के वजह से टर्शियरी सेक्टर की इम्पॉर्टेंस भी बढ़ गई है. एंड द मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट रीज़न इज हियर, दैट इज़ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन सर्विस. टुडे सर्वाइविंग विदाउट इंटरनेट इज़ नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल. यू आर वॉचिंग अ वीडियो नाउ, यू डोंट हैव me present in front of you, but still you can listen to the lecture. How is it possible? It is because of internet, it is because of the better communication facilities. So today IT communication is everywhere, in every kind of activities. Even in agriculture, if you see, farmers can today check the weather conditions or temperatures on the app, okay? Even in the secondary sector, the machines, they can work through internet. You can sit in one location, you can press a command, and things can happen in the industries or at the workplaces. So how are all these possible? It is only because of the IT and communication service, and therefore the tertiary sector has increased and the demand has also increased to a very, very large scale. And the better opportunities due to education and skills. As I mentioned earlier also, that
क्योंकि लोग आज की डेट में बहुत ज़्यादा एडुकेटेड है, ज़्यादा उनके पास स्किल्स है, वो कोई भी फार्मिंग या एग्रीकल्चरल सेक्टर या प्राइमरी सेक्टर में एंगेज नहीं होना चाहते, बिकॉज दे नो दे कैन गेट लग्जरी सर्विसेज, दे कैन गेट मोर इनकम ओनली इन द टर्जरी सेक्टर. सो पीपल आर मूविंग मोर टूवर्ड्स दिस सेक्टर एज कम्पेयर टू द अदर टू, एंड देयरफॉर द इम्पॉर्टेंस ऑफ टर्जरी सेक्टर हैज़ इंक्रीज टू अ वेरी वेरी लार्ज स्केल. बट दिस डजंट मीन दैट प्राइमरी एंड सेकेंडरी इज नॉट इम्पॉर्टेंट, दे आर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज टर्जरी कैन नॉट सर्वाइव विदाउट प्राइमरी एंड सेकेंडरी. इफ देर इज टर्जरी इंक्रीजिंग, इट इज ओनली बिकॉज प्राइमरी एंड सेकेंडरी सेक्टर्स आर एक्सपैंडिंग. सो ऑल द थ्री आर इंटर रिलेटेड एंड ऑल द थ्री आर इक्वली एसेंशियल इन एनी काइंड ऑफ इकोनमी, नॉट ओनली डेवलपिंग और डेवलप्ड. एंड नाउ वी आर मूविंग अहेड टू सी अदर टॉपिक्स लाइक अनएम्प्लॉयमेंट. अनएम्प्लॉयमेंट क्या है? बेरोजगारी. डज इट मीन कि से फॉर एग्जाम्पल देर इज अ चाइल्ड ए हु इज से ऑफ 9th 10th स्टैंडर्ड एंड ही डज नॉट वॉन्ट टू वर्क, विल ही बी कंसिडर्ड एज अनएम्प्लॉयड? नो. अगर कोई इनकम नहीं जनरेट कर रहा है, से इट बी अ ओल्ड पर्सन और अ यंग पर्सन और एनी काइंड ऑफ अ पर्सन, विल दैट बी कंसिडर्ड एज अनएम्प्लॉयमेंट? नो. सो वॉट इज अनएम्प्लॉयमेंट? Unemployment is a situation where people are willing to work and do not get any job. Okay, it means that वो लोग जो काम करना चाहते हैं और उनको काम नहीं मिल रहा, उन्हीं लोगों को हम unemployed कहते हैं. Correct? And this situation in India is rising and हमें इसे combat करना बहुत ज़रूरी है, because अगर बहुत सारे लोग unemployed रहेंगे तो income काफ़ी low होगी, poverty level बढ़ेगा, और जब देश में गरीबी बढ़ेगी तो गवर्नमेंट के ऊपर बर्डन आएगा, एंड जब गवर्नमेंट के ऊपर बर्डन आएगा सो ऑटोमेटिकली द होल स्ट्रक्चर इन द वर्किंग विल गेट डिस्टर्ब्ड. अंडर एम्प्लॉयमेंट इज अनदर सिचुएशन विच इज़ हिडन. मतलब अंडर एम्प्लॉयमेंट एक ऐसी सिचुएशन है जो एग्जिस्ट करती है बट हमें ईजिली वो दिखाई नहीं देती है. उसका रीज़न क्या है? अंडर एम्प्लॉयमेंट को हम डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी बोलते हैं. ओके, अंडर एम्प्लॉयमेंट का मतलब है कि लोग काम कर रहे हैं बट काम नहीं भी कर रहे हैं. इट्स कन्फ्यूजिंग, राइट? ओके, सो डोंट वरी, हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं. अंडर एम्प्लॉयमेंट सिंपली मीन्स नंबर ऑफ पीपल वर्किंग इन अ प्लेस आर मोर देन वॉट आर रिक्वायर्ड एंड द आउटपुट रिमेन्स द सेम, वेदर इट बी लेस पीपल वर्किंग और मोर पीपल वर्किंग. मतलब एक एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं. जैसे हम इस एग्जाम्पल में देख सकते हैं, ए इज़ अ फार्मर, ओके, हु हैज़ पोटेंशियल टू परफॉर्म द वर्क ऑन हिज लैंड अलोन. मतलब वो उस लैंड पे अकेले काम करके भी टोटल मनी या टोटल अर्निंग जो जनरेट करता है दैट इज़ ₹1,000. बट स्टिल बी एंड हिज ब्रदर सी, बी हिज वाइफ एंड ब्रदर सी सपोर्ट हिम डूइंग द वर्क ऑन द लैंड एंड द टोटल अर्निंग स्टिल बी ₹100. मतलब पहले जब ए अकेले उस लैंड पे काम कर रहे थे तभी भी उनकी अर्निंग 1,000 थी, बट उनको सपोर्ट करने के लिए उनके काम में उनकी वाइफ और उनके ब्रदर भी उनको हेल्प कर रहे हैं. सो इन दैट केस द वर्क इज़ गेटिंग डन द सेम, ओनली आउटपुट इज़ द सेम, इट्स ओनली मोर नंबर ऑफ पीपल आर वर्किंग एंड इनकम भी सेम ही होगी, दैट इज़ 1,000. सो यहाँ पे क्या हो रहा है, हमें ऐसे लग रहा है बी और सी भी एम्प्लॉयड है, दे आर एम्प्लॉयड बट दे आर डिस्गाइज्डली अनएम्प्लॉयड. मतलब अगर वो लोग इंस्टेड ऑफ वर्किंग इन दिस लैंड कहीं और जाके काम करेंगे सो दे कैन गेट मोर इनकम एंड द टोटल आउटपुट और द टोटल अर्निंग ऑफ द फैमिली विल इंक्रीज, राइट? इफ ए कैन अलोन जनरेट 1,000 फ्रॉम द लैंड, बी एंड सी कैन वर्क समवेयर एल्स एंड से अज्यूम गेट 500 ईच, तो मतलब टोटल अर्निंग ऑफ द फैमिली विल रीच 2,000, विच इज़ बेटर. ऑफकोर्स द सेकेंड ऑप्शन. दिस स्टेट इज कॉल्ड एज अंडर एम्प्लॉयमेंट और डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, जहाँ पे लोग लगते तो एम्प्लॉयड है बट एक्चुअली में वो नहीं है. एंड दिस सिचुएशन यू कैन सी इज़ प्रेजेंट इन इंडिया थ्रू आउट द कंट्री एंड स्पेशली इन द प्राइमरी सेक्टर, वेर यू कैन सी इज पीपल आर नॉट मच स्किल्ड, सो ऑल ऑफ देम टुगेदर एंगेज इन द वर्क ऑफ द फैमिली बिजनेस एंड डू नॉट यूटिलाइज द कैपेसिटी टू अ फुलर एक्सटेंट, एंड ऑल्सो मेक्स इट डिफिकल्ट फॉर द कंट्री दैट इज़ द गवर्नमेंट टू कैलकुलेट द प्रॉपर स्टैटिस्टिक्स ऑफ अनएम्प्लॉयड पीपल. Now we see there is unemployment in the country and हमने ये भी देखा कि under employment है, तो अब इन सारी चीज़ों को हम कैसे deal करें? So हमें कुछ measures लेने की ज़रूरत होती है ताकि हम इस चीज़ से आसानी से deal कर सकें, और ये सारे measures को हम detail में
अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं. द फर्स्ट इज ईजी क्रेडिट एंड लोन फैसिलिटीज. किसी भी चीज़ को परफॉर्म करने के लिए, टू परफॉर्म एनी काइंड ऑफ एक्टिविटी, यू नीड मनी. ओके, एंड देर आर फार्मर्स विच आर पुअर, और देर आर पीपल हु डू नॉट हैव सफिशेंट मनी. सो फ्रॉम वेयर शुड दे गेट द मनी? फ्रॉम द बैंक्स. बट बैंक्स डू नॉट गिव लोन्स टू एवरी वन, स्पेशली द पुअर, बिकॉज दे नो कि उनको रिपेमेंट कैपेसिटी नहीं है, और देर इज़ रिस्क कि उनके क्रॉप्स जो है वो फेल हो जाएंगे. सो इसी वजह से इट इज़ असेंशियल कि गवर्नमेंट ऐसे मेजर्स ले जिससे कि ये लोन और ये क्रेडिट फैसिलिटीज ईजिली लोगों को मिल जाए. और देर आर अदर ऑप्शन ऑल्सो लाइक सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, विच यू आर गोइंग टू डिस्कस इन द नेक्स्ट चैप्टर इन द इकोनॉमिक सब्जेक्ट. बट दीज क्रेडिट फैसिलिटीज शुड बी प्रोवाइडेड, बिकॉज अगर उनको क्रेडिट फैसिलिटीज मिलेगा, दे विल गेट मनी, एंड इफ दे विल गेट मनी, दे विल टाइम टू टाइम बी एबल टू परफॉर्म एक्टिविटीज एंड जनरेट इनकम एंड देन रीपे, राइट? सो नेक्स्ट इज आइडेंटिफाई, प्रमोट एंड लोकेट इंडस्ट्रीज एंड सर्विस इन सेमी रूरल एरियाज. सेमी रूरल एरियाज में बहुत इनोवेटिव काइंड ऑफ सर्विसेज और गुड्स को मैन्युफैक्चर किया जाता है, स्पेशली विच आर फेमस इन दोज एरियाज, राइट? सो इफ यू सी इन द कोल्डर रीजन लाइक एप्पल्स एंड स्ट्रॉबेरीज, सो पीपल आर रियली गुड विथ एग्रीकल्चर और कल्टिवेशन ऑफ दोज काइंड ऑफ फ्रूट्स और वेजिटेबल्स इन दैट जोन. सिमिलरली इन मेरे रूरल एरिया यू सी कॉटेज इंडस्ट्रीज मेकिंग इनोवेटिव हैंडीक्राफ्ट एसेट्रा. सो ये सारी चीज़ें सिर्फ उसी लोकेशन तक रेस्ट्रिक्टेड है, तो गवर्नमेंट को इन सारे लोकेशंस को आइडेंटिफाई करना चाहिए, इनको प्रमोट करना चाहिए, ताकि इनके जो गुड्स हैं ना सिर्फ उसी एरिया में रिस्ट्रिक्टेड रहे, बट ऑल्सो कैन बी एक्सपोर्टेड टू द अदर नेशन एंड एड ऑन टू देयर इनकम एंड द इनकम ऑफ द कंट्री. नेक्स्ट इज सेटिंग अप ऑफ इंडस्ट्रीज इन द रूरल एरियाज. यूजुअली बहुत सारी इंडस्ट्रीज है, बट वो ज़्यादा से ज़्यादा सिटी एरियाज में है, बिकॉज दे आर इजिली एक्सेसिबल टू द मार्केट्स, एंड ऑल्सो दे गेट मोर पॉपुलेशन एक्सपोजर. बट वी फॉरगेट दैट रूरल एरिया इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द कंट्री, एंड अगर हमें टोटल कंट्री की ग्रोथ चाहिए तो हमें रूरल एरिया की भी ग्रोथ चाहिए. एंड उसके लिए हमें क्या करना होगा कि उसी इंडस्ट्रीज को हमें रूरल एरिया में भी पहुँचाना है, ताकि वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट भी बढ़े और लोगों को भी वो सारे गुड्स एंड सर्विसेज यूज़ करने का मौका मिले जो सिटी एरिया में मिलता है. दैट विल ऑल्सो हेल्प इन रीजनल डेवलपमेंट एंड द ओवरऑल ग्रोथ ऑफ द कंट्री. एंड नेक्स्ट इज प्रमोट द लोकल एक्टिविटीज इन द स्पेसिफिक रीजन. बहुत सारे लोकेशंस और रीजन्स ऐसे हैं जहाँ पे कोई एक एक्टिविटी करने से काफ़ी बेनिफिट मिल सकता है, बट लोगों को वो पता नहीं है. अगेन इट इज़ बिकॉज ऑफ लैक ऑफ स्किल, रिसर्च और एनालिसिस और स्टडी. सो गवर्नमेंट शुड गो टू दीज लोकेशंस, आइडेंटिफाई कि वहाँ पे क्या बेटर है, एंड दे शुड हेल्प सेटअपिंग अप ऑफ सच एक्टिविटीज सो दैट पीपल कुड यूटिलाइज द प्लेस वर दे आर लिविंग एंड ऑल्सो लीड टू प्रमोशन ऑफ दोज एरियाज. नेक्स्ट इज अवेयरनेस, जॉब अपॉर्चुनिटीज ऑफर्ड बाय गवर्नमेंट. गवर्नमेंट ऑल्सो फ्रॉम टाइम टू टाइम ऑफर्स डिफरेंट काइंड ऑफ जॉब्स टू द वर्क फोर्स, बी स्किल्ड, अनस्किल्ड, सेमी स्किल्ड एसेट्रा. बट क्योंकि लोगों के अंदर अवेयरनेस ही नहीं है, उन्हें पता ही नहीं है कि डिफरेंट काइंड ऑफ स्कीम्स अवेलेबल है गवर्नमेंट की, या गवर्नमेंट ऐसा कोई टाइप ऑफ सर्विस भी प्रोवाइड करती है, तो कोई भी चीज़ को सक्सेसफुल बनाने का सबसे इम्पॉर्टेंट मंत्रा इज अवेयरनेस. ओके, एंड द लास्ट इज नरेगा 2005. गवर्नमेंट इन 2005 केम अप विद दिस वेरी वेरी सक्सेसफुल एंड इंटरेस्टिंग स्कीम, दैट इज नरेगा, नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट. अंडर दिस गवर्नमेंट प्रोमिसज टू द पीपल हु रजिस्टर देमसेल्फ विद द गवर्नमेंट 100 डेज ऑफ गारंटी वर्क. मतलब अगर आप लोगों ने इस एक्ट के अंदर अपने आप को गवर्नमेंट रजिस्टर किया, सो गवर्नमेंट आपको कोई ना कोई काम देगी, दे विल गारंटी यू वर्क. In case if they are unable to do that, government also promises to give you money or income or a wage equivalent to that of 100 days work. So it's a very very successful and a good scheme, because under this government also gets to know how many people are unemployment and also know their skill and utilize them at places where government could, correct, and leads to benefit of everyone, every person in toto. Now, classification of sectors on the basis of their procedures or on the basis of their working style and pattern are organized and unorganized. Organized, it covers all the enterprises and the places of work where the term of employment is regular, which means people know that they have a work in this particular place for a longer period of time. मतलब ऐसा नहीं है कि कभी भी निकाल देंगे या कभी भी हमें जॉब से एग्जिट करने कहा जाएगा, ऐसा नहीं है. Okay, whereas as compared to unorganized sector,
इट इंक्लूड्स प्लेसेस स्पेशली दैट ऑफ स्मॉल एंड स्कैटर्ड यूनिट्स, जहाँ पे कभी भी ऑन द विश ऑफ द एम्प्लॉयर लोगों को निकाल दिया जाता है, एम्प्लॉयज़ को निकाल दिया जाता है, समटाइम्स विद पे एंड समटाइम्स विदाउट पे. ओके, सो लाइक इफ़ यू सीन इन द रेशन शॉप्स और स्मॉल शॉप्स नियर योर प्लेसेज और स्पेशली इन द रूरल एरियाज़, यू सी दीज काइंड ऑफ अनऑर्गेनाइज्ड enterprises of places of work where there is no proper formal procedure of work. Matlab they work as per their own style, and also if the employees do any kind of mistake, they are immediately asked to leave. Next is follow formal set of processes and procedures. Organized sector, they follow set of processes and procedures. Means, for example, if a person does a particular type of work, he requires this kind of skill. Its registration and also paying a certain amount of money which is running in the market, or their entry and exit formalities, giving them ID cards, etc. Means there's a proper procedure which happens, like you see in companies, right? But in unorganized sector, there is no set of procedures. Even sometimes the employer does not know how many people are working under him and what are their names, and does not even be aware of what is the income to be given. They just decide on the spot, spontaneously, they give whatever money they have. So there is no proper formal set of procedure followed. The organized sectors are registered by the government. So say companies like, example is Reliance, Tata's, all of these are registered companies under the government. But there may be such shops, etc., which the government is not even is aware of. They are completely beyond the control of the government and they are not registered. Organized sector, since they are registered by the government, they have to follow all the rules and regulations by the law. If the law says, for example, you need to give jobs to at least 1/3 of the total seats available to women or the SCs or STs, they follow. They have to, because they are organized sector. But in unorganized sector, they do not follow any laws, or even sometimes they break the laws. Correct? But since they are not registered with the government, so they can follow with their own style and procedures. Even when these unorganized sector belong to a particular community, they ensure that no member of the other community is hired. So this kind of leads to sometimes lot of injustice as well. Organized sector has fixed time and type of work. So if a person is employed, say, for the job of typing, etc., so that person will have a fixed time of working, like for 7 hours or 8 hours. And the type of job will be the same. It is not ki next day wo aaye aur unko humne koi aur kaam de diya. That is not possible. But in unorganized sector, if you see, there is no time fixed and the type of work is also not fixed. Many a times employer may ask you to do 15 hours, 16 hours, depending upon the requirement, the work on that particular day. And the type of work may also vary. Aaj agar unhe koi aur kaam diya hai, toh kal koi aur kaam unhe de sakte hai. Because the skill is not very essential in the unorganized sector. Okay? In the organized sector, they enjoy security of employment. This is very important. Security of employment का मतलब है कि आपको पता है कि आपकी जॉब आपके पास इतने समय तक है, और जब आपको ये बात पता है, आप आराम से उस काम को कर सकते हैं, राइट? लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में सिक्योरिटी नहीं होती है. जो वर्कर्स होते हैं वो हर समय एक डर के अंडर होते हैं कि अगर हमने कोई मिस्टेक कर दी तो हमें निकाल दिया जाएगा जॉब से. अगर हमें निकाल दिया जाएगा तो हमारे पास इनकम नहीं रहेगी. इनकम नहीं रहेगी तो हाउ आर वी एक्चुअली गोइंग टू रन द फैमिली. सो बिकॉज ऑफ दिस कॉन्स्टेंट टाइप ऑफ प्रेशर इन देयर माइंड्स, दे आर नॉट एबल टू डिलीवर द बेस्ट आउटकम विच द एम्प्लॉयज इन द ऑर्गेनाइज सेक्टर आर एबल टू, बिकॉज ऑफ सिक्योरिटी ऑफ एम्प्लॉयमेंट. ऑल्सो द एम्प्लॉयज इन द ऑर्गेनाइज सेक्टर रिसीव वेरियस काइंड ऑफ बेनिफिट्स लाइक लीव्स, इंसेंटिव, बोनसेस, एसेट्रा. But neither of this is available in the organized sector, or agar available bhi hai, to not in a very appropriate manner like that of the organized sector. Organized sector mein better working environment diya jata hai, taki employees, they find it cozy and comfortable and they can give their best. Unorganized sector mein working environment is not very comfortable. Jaisa bhi available hai, people have to do it. In organized sector, salaries are paid at fixed intervals, whereas in unorganized sector ya to wages dete hai ya to agar salary bhi dete hai to there is no proper interval. It is either the employees ask or the employers find it ki haan aaj date hai, so they give. So as I mentioned earlier, there is no proper set of procedures and processes. So here is the distinction. You cannot say that only organized is important and not unorganized in the country by looking at this difference. The reason being is
कि हमारे देश के अंदर बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो स्किल्ड नहीं हैं, दे आर नॉट एडुकेटेड, सो देयरफॉर द चांसेस ऑफ देम गेटिंग अ जॉब इन अ ऑर्गेनाइज सेक्टर इज़ वेरी वेरी लेस. सो हियर द ऑर्गेनाइज सेक्टर प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. ऑल्सो ऑर्गेनाइज सेक्टर दे टेक यूजली काइंड ऑफ एक्टिविटीज़ विच आर मोर टेक्निकल. तो बहुत सारे ऐसे भी काम हैं जिसमें हमें टेक्निकलिटी नहीं चाहिए, या बहुत सारे नेसेसिटी प्रोडक्ट्स है, लाइक फॉर एग्जाम्पल मेकिंग अ ब्रेड और से मेकिंग अ मैचस्टिक एसेट्रा पापड़, ये सारी वो चीज़ें हैं जो कि हमारे लाइफ के लिए असेंशियल है. तो ये ऑर्गेनाइज सेक्टर अंडरटेक नहीं करता, बट दिस इज़ अंडरटेकन बाय द अनऑर्गेनाइज सेक्टर. सो वी कैन नॉट से कि कोई एक इम्पॉर्टेंट है. इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि हम ये समझें कि डिफरेंस क्या है, क्योंकि दोनों ही इम्पॉर्टेंट है हमारे देश की वर्किंग के लिए. एंड नाउ ऑन द बेसिस ऑफ द ओनरशिप देर इज़ टू, दैट इज़ पब्लिक एंड प्राइवेट. एज यू कैन सी यू हैव गिवन एग्जाम्पल ऑल्सो, इंडियन ऑयल इन केस ऑफ पब्लिक एंड रिलायंस इन केस ऑफ प्राइवेट. पब्लिक वो सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनमें सारे असेट्स और सर्विसेज जो है वो गवर्नमेंट प्रोवाइड करती हैं, और सारे असेट्स गवर्नमेंट ओन करती है, मतलब इट इज़ डायरेक्टली रन बाय द गवर्नमेंट. वेरस प्राइवेट इज़ रन बाय एन इंडिविजुअल, तो उसके जितने भी असेट्स हैं, जितनी भी सर्विसेज है, इट इज़ एसोसिएटेड विद एन इंडिविजुअल. सो फॉर एग्जाम्पल द मोमेंट यू सी रिलायंस, वॉट कम्स टू योर माइंड इज़ मिस्टर अंबानी. सो ही इज़ अ प्राइवेट पर्सन, ही इज़ अ प्राइवेट इंडिविजुअल हु इज़ रनिंग अ कंपनी और प्रोवाइडिंग सर्विसेज टू द कस्टमर्स. वेर इज द मोमेंट यू से इंडियन ऑयल, वॉट कम्स टू योर माइंड इज द गवर्नमेंट. देर इज नो इंडिविजुअल पर्सन दैट यू कैन थिंक ऑफ. तो यहाँ पे सब कुछ गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, एंड दो इट इज़ कॉल्ड एज पब्लिक सेक्टर एंड प्राइवेट सेक्टर रिस्पेक्टिवली. नाउ एज वी सी, पब्लिक सेक्टर हैज़ मेजर ऑब्जेक्टिव इज वेलफेयर ऑफ सोसाइटी. नाउ सिंस गवर्नमेंट इज कमिंग इन टू द पिक्चर, जो भी सर्विसेज ये पब्लिक सेक्टर प्रोवाइड करती है, इसमें इनका कोई प्रॉफिट मोटिव नहीं है. वो सिर्फ चाहते हैं कि लोगों तक ये सर्विसेज पहुँचें, ताकि कंट्री में ग्रोथ हो एंड एवरीबडी इन द कंट्री कैन हैव एक्सेस टू बेसिक नेसेसिटीज़. वेरस इन केस ऑफ द प्राइवेट सेक्टर, उनका मेजर ऑब्जेक्टिव ही होता है प्रॉफिट, बिकॉज दे आर नॉट गवर्नमेंट, दे डोंट गेट टैक्सेस, राइट? सो दे इन्वेस्ट देयर ओन मनी, सो दे ओनली वॉन्ट इज प्रॉफिट. सो दे प्रोवाइड द सर्विस टू द कस्टमर एंड एक्सपेक्ट प्रॉफिट इन रिटर्न. पब्लिक कंपनीज और पब्लिक सेक्टर द प्राइजेज आर अफोर्डेबल. तो जैसे कि अगर आप रेलवे की बात करें, सो रेलवेज जो है उसकी टिकट इज़ यूजली 5 रुपीज़, 10 रुपीज़ एसेट्रा. सो दीज आर नॉर्मल प्राइजेज विच एवरी पर्सन, रिच पुअर एसेट्रा, कैन अफोर्ड. बट ऑन दी अदर हैंड, इफ यू सी सर्विसेज लाइक मोनो रेल्स और मेट्रोज, दे आर द एसी ट्रेन्स, द प्राइजेज आर रियली हाई, लाइक से 150 to 250, 500 एसेट्रा. सो इन दिस केस द प्राइजेज आर हाई बिकॉज दे आर ओनली मेंट फॉर द पर्सन हु कैन अफोर्ड इट, एंड दे आर अ पार्ट ऑफ प्राइवेट सर्विसेज. सो हियर यू कैन सी दैट द प्राइजेज आर लो इन द पब्लिक सेक्टर यूजली एंड हाई इन द प्राइवेट सेक्टर बिकॉज ऑफ द ऑब्जेक्टिव. अगर पब्लिक सेक्टर प्राइजेज हाई रख देंगे तो उनका वेलफेयर ऑब्जेक्टिव फेल हो जाएगा, एंड प्राइवेट सेक्टर अगर प्राइजेज लो कर देंगे तो उनको प्रॉफिट नहीं मिलेगा, राइट? सो द प्राइजेज आर ऑन द बेसिस ऑफ देयर ऑब्जेक्टिव्स इन शॉर्ट. नेक्स्ट इज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट इज इन द पब्लिक सेक्टर. तो गवर्नमेंट को करना पड़ता है ये सारे सर्विसेज बिकॉज वो उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी. अगर वो नहीं करेंगे सो कौन करेगा, राइट? तो कंट्री कोलैप्स हो जाएगा. लेकिन ऑन द अदर हैंड प्राइवेट सेक्टर इसीलिए करते हैं क्योंकि इनकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है. दे डू इट आउट ऑफ विश बिकॉज दे वॉन्ट टू अर्न प्रॉफिट, दे वॉन्ट टू एक्सपैंड देयर बिजनेस एसेट्रा. एग्जाम्पल इफ यू वॉन्ट टू सी रेलवेज, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, मिनिमम सेलिंग प्राइस विच यू स्टडीड इन स्टैंडर्ड 9, दैट टू परचेज द कमोडिटीज फ्रॉम द फार्मर्स द गवर्नमेंट ऑफर्स एम मिनिमम सपोर्ट प्राइस. बट नथिंग एज सच हैपन्स इन द प्राइवेट सेक्टर. दे कैन डायरेक्टली परचेज इट फ्रॉम एनी वन दे वॉन्ट टू एट एनी रैंडम प्राइस. And service in that can be monorails, mineral water, investors, that is investment in the share market, etc. So here we are clear with what is public sector and private sector. Again, both are very important because the services such as monorail cannot be provided by the government, because agar wo provide karenge unko bahut kam price mein karna padega, jisme ki they will face huge losses and the tax money will not be sufficient because government ko aur bhi bahut sari cheeze hai karne ke liye. बट हियर इफ यू सी प्राइवेट वो चीज़ को प्रोवाइड करता है, सो दैट पीपल हु कैन अफोर्ड एंड हु वॉन्ट बेटर सर्विसेज कैन टेक इट, राइट? एंड ऑल्सो कंट्री के ग्रोथ के लिए मोनो रेल भी उतना ही इंपॉर्टेंट है कि जितना रेलवेज, बिकॉज ट्रांसपोर्टेशन हर किसी को चाहिए एंड ओनली द बर्डन ऑन रेलवे विल नॉट बी सफिशेंट. सो बोथ प्राइवेट एंड पब्लिक वर्क टूगेदर फॉर रनिंग द कंट्री. दे हैव देयर ओन मेरिट्स एंड डीमेरिट्स, बट बोथ आर इक्वली असेंशियल.
okay, and here we complete the chapter that is sectors of Indian economy. It is very easy and you can just relate it to your surroundings and understand it easily. Also, you can find different type of companies or enterprises that are working under the private and public sector, and it will become more easy for you to understand. Hope you all enjoyed the chapter, and in case you have any doubt, you can mention them in the comment section. There are many students who have also mentioned the chapters they want us to make videos on. Even you guys can do that. If you have any chapter in mind which is difficult, you can mention them and we will definitely come up with a video trying to make it more easier and interesting for you and post it on our channel. So do like, share and subscribe. As I always say, keep studying and keep growing. And bye.